एक अकेले अलोन आइलैंड पे था, एक छोटे से आइलैंड पे जहाँ कोई इंसान नहीं रहता था, ना ही कोई एनिमल रहता था, कुछ नहीं, कोई नहीं रहता था। एंड देन उसे वहाँ पे बहुत दिनों तक रहना पड़ा। एक दिन उसे एक फुटप्रिंट दिखा। उसने सोचा ये किसका फुटप्रिंट है, यहाँ तो कोई नहीं रहता, मुझे लगता है कोई ऐसे ही मेरी तरह भटक के यहाँ आ गया होगा। और उसकी बोट वहीं पे थी। तो उसने सोचा अगर उसने मेरी बोट देख ली होगी तब वो जरूर अपने दूसरे साथियों को लेके आएगा और मुझे मार के खा जाएगा। ऐसा सोच के वो बहुत डर गया और बहुत दिनों तक अपने केव में, मतलब एक गुफा में रहता था। वो उसको अपना कैसल बोलता था, मतलब अपना घर बोलता था। वो मतलब बहुत तेजी से भागा और हर 2-3 स्टेप पे वो पीछे मुड़ के देख रहा था कि कोई है तो नहीं, और वो गलती से बुशेस को, ट्रीज को एक इंसान मान ले रहा था। तो फिर वो भाग के केव के अंदर चला गया और बहुत दिनों तक वहाँ रहा। फिर और प्रे करता रहा भगवान अपने प्रोटेक्शन के लिए। बाद में जब कुछ दिन बाद कुछ नहीं हुआ, तो फिर उसने फिर से सोचा शायद वो मेरा ही फुटप्रिंट हो, क्योंकि वो मेरा फुटप्रिंट हो सकता है। फिर वो उसने डिसाइड किया कि मैं जाऊँगा। एंड वो मतलब जब थोड़ा सा पास जा रहा था उस फुटप्रिंट के, तब उसे याद आया वो तो काफ़ी समय से उस आइलैंड के पार्ट पे आया ही नहीं है। देन उसने सोचा शायद आया हो, उसे याद ना हो। फिर उसने जब मेजर करके देखा तो वो फुटप्रिंट उसके पैर से बड़ा था। उसका जो फियर था, जो वो डरा हुआ था, वो दोबारा से डर गया और वो बहुत ज़्यादा डर गया। देन वो दोबारा से भाग के केव में चला गया और उसने कहीं ये क्या है? आपने देखा है क्या? मेरे को भी करके मेरे को शेयर कर, मैं देख। ठीक है, हम पढ़ते हैं। ये दोनों, ये देखो, ये दोनों उसी में घुस रहे हैं, माँ बेटे घुस गए। Mama सुनो, Robinson Crusoe remained in his cave for many days. He did not come out of his cave. After pondering over the issue for a few days, he finally managed to find the courage again. He अरे नहीं, इसमें क्लियर नहीं है आ रहा है मेरे वाले, मेरे को मैं अपनी नोटबुक से पढ़ के बताती हूँ। एक मिनट रुकिए, मेरी हैंड राइटिंग मेरे को बहुत अच्छे से समझ आती है। हाँ सुनो, करेज, he reasoned with himself that in all these years on his land he never seen a living human. So he went to the area where he found footmark and realized that the footmark is bigger than his foot. Fear again crippled in him, and he ran to his cave and stayed inside for many